गाड़ता इधर आ चुके गेट में आ चुके हैं इधर ये। और ये देखो मैं किधर सामने से आराम से गाड़ी जा रही जाती कि पता नहीं क्या है। और ये ट्रेन खड़ी भी है, आराम से ट्रेन खड़ी भी जैसा लग नहीं लगी। और ये फाटक बंद होना अभी। और ये फाटक बंद हो रहा है, मतलब लोगों को कितनी जल्दी है। देखिए फाटक पता है फिर भी मानना नहीं है। और ये चलो और ये देखते हैं बड़े आराम से ट्रेन। और ये हो चुका है क्रॉस। भैया जी मेरा इम्पोर्टेंट है। और पूरी ट्रेन तो खाली पड़ी है, तो भागने के लिए तैयार हो जाओ।